डेरा मुराद जमाली बहरिया टाउन प्राइवेट लिमिटेड की जानिब से नसीराबाद के सैलाब मुतासरीन के लिए डेरा मुराद जमाली में दस्तरख्वान बिछा दिया गया। सुबह शाम सैलाब मुतासरीन की बड़ी तादाद को तैयार खाना फराहम किया जा रहा है। खैमा बस्ती और सड़कों पर बैठे मुतासरीन को भी खाने की फराहमी जारी। बहरिया टाउन के सरबराह मलिक रियाज अहमद और अली रियाज अहमद की सैलाब से मुतासरा बलूचिस्तान के अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए नसीराबाद में सैलाब मुतासरीन की दाद रसी जारी। डेरा मुराद जमाली में बहरिया टाउन प्राइवेट लिमिटेड के दस्तरख्वान असिस्टेंट मैनेजर वसीम मेंगल की निगरानी में दस्तरख्वान बिछा दिया गया। इस सिलसिला में वसीम मेंगल ने मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कहा कि बहरिया टाउन इस मुश्किल घड़ी में सैलाब मुतासरीन के साथ शाना बशाना खड़ी है। दस्तरख्वान में रोजाना हजारों मुतासरीन पेट भर कर खाना खा रहे हैं। उन्होंने कहा कि खैमा बस्ती और सड़कों पर बैठे हुए सैलाब मुतासरीन में भी खाना तकसीम किया जा रहा है। मुसीबत ज़दा मुतासरीन की खिदमत में कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी। बहरिया टाउन हमेशा खिदमत खल्क के लिए पेश है और अब भी इस नेक जज्बे के साथ गरीब और मुसीबत के मारे लोगों की खिदमत जारी रखे हुए इन्हें तैयार खाना खिलाया जा रहा है। सिटी 23 न्यूज़ जाफराबाद बलूचिस्तान। पानी पीने का, ठंडा पानी पीने का बंदोबस्त है, खाने का बंदोबस्त है, यहाँ पे बैठ के अल्हम्दुलिल्लाह खाए। फीमेल्स की भी ज़रूरत, मतलब लेडीज़ अगर आता है उसको भी हम लोगों ने एक पोर्शन दिया हुआ है सेपरेट। कोई लेडीज़ ऐसा है कि जो मर्दों की अलग से उनको पोर्शन दिया हुआ वहाँ बैठने की, मतलब सारा सेटअप अल्हम्दुलिल्लाह है। कोई टाइम पीरियड नहीं कि इस टाइम से इस टाइम तक खाना चलेगा।